Hey you. Yeah, you. Do you like this video? There is a button. It's a very sexy button. It says subscribe on it. I wish I could click on it, but YouTube won't let me. Damn fuckers. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پیارے بھائیوں اور دوستوں میں آپ کا دوست عبد العصیب سباسان کے ساتھ اللہم ربی زدنی علما یا اللہ پاک میرے علم میں اضافہ فرما دوستوں ایڈیو سکس کمپلیٹ اردو ٹریننگ لیسن نمبر 9 کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں آج کا جو ہمارا لیکچر ہے وہ ہے ہالی ووڈ افیکٹس کو ہم ایڈیو سکس میں کس طریقے سے یوز کرتے ہیں کیونکہ ایڈیو سکس تو ہالی ووڈ افیکٹس کو ڈائریکٹ سپورٹ نہیں کرتا اس کے لیے ہمیں بروس افیکٹس کا لازمی ہونا ضروری ہے کیونکہ اگر آپ بروس افیکٹس کو ایڈیو سکس میں انسٹال نہیں کریں گے تو ہالی ووڈ افیکٹس کو آپ بروس افیکٹس ہالی ووڈ افیکٹس کو آپ ایڈیو سکس میں یوز نہیں کر سکتے ٹھیک ہے لیکچر کو اسٹارٹ کرنے سے پہلے آپ کو تھوڑا سا ایک شارٹ میسیج دینا چاہتا ہوں اگر آپ نے اب تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ کو اس کو سبسکرائب کرنا چاہیے اس کی وجہ یہ ہے کہ کیونکہ آپ کو آنے والی ویڈیو سے آگاہی ملے گی کیونکہ میں ویڈیو مختلف قسم کے ویڈیو اپلوڈ کرتا رہتا ہوں تاکہ آپ کو کسی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے ٹھیک ہے تو یہاں سے بھی آپ اس کو سبسکرائب کر سکتے ہیں دوسرے اگر یہاں سے نہیں کر سکتے تو یہاں پر یہ ویڈیو چل رہا ہے ویڈیو کے لیفٹ رائٹ سائڈ پر باٹم کے سائڈ پر یہ میرا ایک لوگو بنا ہوا ہے سب آسان کا یہاں پر آپ کلک کر کے اس کو سبسکرائب کر سکتے ہیں اگر آپ سبسکرائب نہ کریں گے تو اس میں مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا کیونکہ آپ کو ظاہر سی بات ہے آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہے تو انشاءاللہ وہ آپ کو سبسکرائب کرنے سے ہی پتہ چلے گا کیونکہ ویڈیو تو میں اپلوڈ کرتا رہتا ہوں ٹھیک ہے شارٹ لیکچر کو ختم کرنے کے بعد ہم اپنا لیسن نمبر 9 کی طرف چلتے ہیں لیسن نمبر 9 کو اسٹارٹ کرنے سے پہلے ہالی ووڈ افیکٹس کو انسٹال کرنے سے پہلے میں آپ کو تھوڑا سا کچھ ریکوائرمنٹ بتاتا ہوں کہ آپ کو کس چیز کی ضرورت ہوگی ہالی ووڈ افیکٹس کو استعمال کرنے کے لیے سب سے پہلے تو آپ کے پاس ایک اچھا پی سی ہونا چاہیے پی سی سے مراد کور ٹو ڈو بھی چلے گا کور ٹو ڈو اگر آپ کے پاس ہے تو آپ کے پاس کم از کم 1 GB گرافک کارڈ ہونا چاہیے اگر کواڈ کور کی پی سی ہے 12 MB گیشے میں ہے تو آپ کے پاس 512 کا بھی گرافک کارڈ چلے گا اگر آپ کے پاس کواڈ کور کا پی سی ہے اگر آپ کے پاس کور آئی فائیو کو اگر آپ کسی اکیڈمی میں کام کر رہے ہیں یا آپ کسی کوئی مقصد پینل وغیرہ میں کام کر رہے ہیں تو اس کے لیے آپ کو کور آئی فائیو کی ضرورت ہوگی کیونکہ ہیوی ڈیفینیشن کام کے لیے ہیوی کام کے لیے تو ہیوی پی سی کا ہونا ضروری ہے اگر آپ گھر میں کام کر رہے ہیں تو کور ٹو ڈو یا کواڈ کور کا پی سی چلے گا اگر آپ کسی پینل وغیرہ میں کام کر رہے ہیں تو اس کے لیے آپ کو کور آئی فائیو لازمی چاہیے ہوگا کور آئی فائیو میں آپ کو کم از کم 2 GB گرافک کارڈ چاہیے ہوگا کیونکہ وہاں پر بہت سارے کام آتے رہتے ہیں کم از کم 500 GB کا آپ کے پاس جو ہے ہارڈ ڈسک ہارڈ ڈرائیو ہونا چاہیے ٹھیک ہے تو یہ اس کا انٹروڈکشن ہے کیونکہ میرے پاس کواڈ کور کا میرا پی سی ہے اس میں تقریباً 512 کا میں نے کارڈ گرافک کارڈ لگایا ہوا ہے اور میں اس کو کس طریقے سے یوز کر رہا ہوں وہ بھی میں آپ کو دکھا رہا ہوں ٹھیک ہے شارٹ لیکچر کو ختم کرنے کے بعد اب ہم اپنے مزید لیسن نمبر 9 کے طرف چلتے ہیں میں اوپن کرتا ہوں اس فولڈر کو جہاں پر میں نے ہالی ووڈ افیکٹس کو ڈاؤن لوڈ کر کے رکھا ہوا ہے لنک میں نے ڈاؤن لوڈنگ کا ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے بآسانی آپ اسے وہاں سے ڈاؤن لوڈ کریں انسٹال کرنا بتا رہا ہوں کس طریقے سے آپ اس کو بوروس افیکٹس میں انسٹال کریں گے بوروس افیکٹس میں انسٹال کرنے کے بعد آپ پھر اسے ایڈیو سکس میں یوز کر سکتے ہیں وہ سارا کچھ اس ویڈیو میں ہم کور کریں گے ٹھیک ہے اگر جو ہالی ووڈ افیکٹس کا لنک آپ کو میرے سائٹ سے نہیں ملا تو آپ گوگل میں سرچ کریں ہالی ووڈ افیکٹس 4.6 یہ ہمارے بہت سارے دوستوں نے بہت سارے فرینڈسوں نے اس کے لنک بنا کر اس کے بلاگ بنائے ہیں آپ بآسانی اس کو وہاں سے ڈاؤن لوڈ کریں گے کم از کم یہ 70 MB کا یہ ہالی ووڈ افیکٹس ہے اس کو آپ کو ڈاؤن لوڈ کرنا ضروری ہے کیونکہ مزید ہالی ووڈ افیکٹس ہیں جو ان کا لنک میں آپ کو اپنے سائٹ کے تھرو دے دوں گا
जो मज़ीद हॉलीवुड इफेक्ट्स हैं, जो 5.6 है, 5.3 है, 5.4 है, ये तमाम के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आने वाले वीडियो में। इस वीडियो में हम ये कवर करेंगे कि हॉलीवुड इफेक्ट्स को किस तरीके से इंस्टॉल करते हैं ईडियोस 6 के अंदर और बोरोस इफेक्ट्स में। ठीक है, तो हम ओपन करते हैं उस फोल्डर को जहाँ पर मैंने इसको हॉलीवुड इफेक्ट्स को रखा हुआ है। ये हॉलीवुड इफेक्ट्स है, ठीक है। हॉलीवुड इफेक्ट्स को इंस्टॉल करने से पहले मैं थोड़ा सा आपको एक बता दूं कि अगर आपने मेरा लेक्चर नंबर 8 नहीं देखा है, लेसन नंबर 8 नहीं देखा है, तो पहले आपने वो देखना है, क्योंकि मैंने उसमें बोरोस इफेक्ट्स को इंस्टॉल किया है ईडियोस 6 के अंदर, कि किस तरीके से ईडियोस 6 के अंदर बोरोस इफेक्ट्स को इंस्टॉल करते हैं। डाउनलोडिंग का लिंक भी बोरोस इफेक्ट्स का मैंने दिया हुआ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। ठीक है, शॉर्ट लेक्चर ख़त्म करने के बाद अब हम स्टार्ट करते हैं अपने हॉलीवुड इफेक्ट्स को। ये हॉलीवुड इफेक्ट्स 4.6 है, ठीक है। मैं इसको यहाँ से ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद मैं सबसे पहले इसके सीरियल की को यहाँ से कॉपी करता हूँ। ठीक है, ये इसका सीरियल की है, मैं इसको कॉपी करता हूँ यहाँ से। कॉपी करने के बाद मैं इसके सेटअप को रन करता हूँ, डबल क्लिक करके इसके सेटअप को रन करता हूँ। ठीक है, यहाँ से इंग्लिश ही सिलेक्ट होने देता हूँ। जैसे इंग्लिश कुछ लिख के ये देखें, ये की मांग रहा है, यहाँ से इसको पेस्ट करता हूँ और ओके करता हूँ। ठीक है, मैं इसको दोबारा ओपन करता हूँ। री इंस्टॉलेशन बोल रहा है, यस ओके। अगर आपके पास भी इस तरीके से मसला है तो आपको भी इस तरीके से करना पड़ेगा। ओके ओके, मैं इसको यहाँ से दोबारा सीरियल की को कॉपी करता हूँ। ये इसका सीरियल की है, यहाँ से कॉपी किया। कॉपी करने के बाद इसके सेटअप को रन किया, यस नेक्स्ट ओके। ओके करने के बाद यहाँ पर सीरियल की को कॉपी पेस्ट करता हूँ। ओके, ये देखिए उठा लिया इसने, यहाँ से इसे नेक्स्ट। अगर आपके पास भी इस तरीके से मसला करे तो दोबारा इसको रीसेटअप कर देना। ठीक है, यहाँ से इसे नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद इसका सेटअप रन होना शुरू हो चुका है ये। ठीक है, कुछ टाइम लेगा। हम कंप्लीट तौर पर हॉलीवुड इफेक्ट्स को ईडियो 6 के अंदर किस तरीके से यूज़ करेंगे, या बिल्कुल वीडियो एंड तक देखें ताकि आपको आगे भी चल के किसी परेशानी का सामना ना करना पड़े। ठीक है, ये ओपन हो गया, ये इसका की मेकर है। हम क्या करेंगे कि इसके सीरियल की को यहाँ से कॉपी करेंगे। ठीक है, यहाँ से जस्ट हमने कॉपी किया। कॉपी करने के बाद मैं उस फोल्डर को ओपन करता हूँ, इसके की कोड को चलाता हूँ। यहाँ पर मैंने सीरियल की को पेस्ट किया। ठीक है, उसके बाद मैं इसके कोड को पेस्ट करता हूँ, ये लिखा ना मर्ज कोड आईडी, यहाँ से कॉपी किया। कॉपी करने के बाद दोबारा इसको यहाँ पर पेस्ट किया, आईडी के ऊपर पेस्ट किया। ये देखे इसने इसका कोड दे दिया, की कोड दे दिया। की कोड को मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद इंटर योर कोड, की कोड यहाँ पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर इसे पेस्ट करता हूँ। पेस्ट करने के बाद इसको ओके करता हूँ। ओके करने के बाद इसके विंडो को क्लोज़ करता हूँ, क्लोज़ द विंडो। क्लोज़ विंडो करके इसको यहाँ से क्लोज़ करता हूँ, इसको यहाँ से क्लोज़ करता हूँ, इसको यहाँ से क्लोज़ करता हूँ। जैसे हमने इसको सारे को क्लोज़ कर दिया, उसके बाद मैं ईडियो 6 को ओपन करके देखता हूँ। ठीक है, ईडियो 6 को ओपन करेंगे। ईडियो 6 को हम ओपन करेंगे, ये देखिए ईडियो 6 को मैंने जैसे ही ओपन किया। ठीक है, न्यू प्रोजेक्ट ओके। जैसे मैंने ईडियो 6 को ओपन किया, यहाँ से मैं इफेक्ट के पैनल पर आ गया। अब देखें, मैं यहाँ पर आता हूँ, यहाँ पर मैं आ गया वीडियो ट्रांजिशन, ये बोरोस इफेक्ट्स। देखें, इसके ऊपर अभी तक कोई भी हॉलीवुड इफेक्ट्स अप्लाई नहीं हुआ है। ठीक है, हम क्या करेंगे अब मैन्युअली तरीके से, जिस तरीके को मैं आपको बताना चाह रहा था वो तरीका है, क्योंकि डायरेक्ट इसने हॉलीवुड इफेक्ट्स को नहीं उठाया है, कहीं पर भी नहीं है। देखो, हॉलीवुड इफेक्ट्स कहीं पर भी नहीं है। अब हॉलीवुड इफेक्ट्स को ये किस तरीके से उठाएगा, मैं आपको बता रहा हूँ। ईडियोस 5 में अलग तरीके से उठाता है, ईडियोस 6 में अलग तरीके से उठाता है। वो सारा कुछ इस वीडियो में हम कवर करेंगे। मैं ईडियोस 6 को क्लोज़ करता हूँ। उसके बाद हम क्या करते हैं कि अपने सी ड्राइव को ओपन करते हैं। सी ड्राइव को जैसे ही ओपन करते हैं, उसके बाद हम ओपन करते हैं पहले बोरोस इफेक्ट्स के फोल्डर को। ठीक है, फोल्डर को ओपन करने के बाद ये लगे बोरोस इफेक्ट्स प्लगइन्स एंड कम्युनिकेशन। ठीक है, इस पर क्लिक किया। पहले हमने क्या करना है, इसको ओपन करना है। इसको ओपन करने के बाद अब हमने क्या करना है कि दोबारा कंप्यूटर पर जाकर सी को ओपन करना है।
सी को ओपन करने के बाद पेंसिल को और पेनिकल को ओपन करना है। यहाँ पर लिखा हुआ हॉलीवुड इफेक्ट्स, इसको ओपन करने के बाद आपके पास ये इफेक्ट का पेन वो सॉरी ये होस प्लगइन्स का पैनल आएगा। उसके बाद ये लिखा हुआ आफ्टर इफेक्ट्स, इस पर क्लिक करके इसको कॉपी करके यहाँ पर आकर पेस्ट करेंगे, ठीक है। ब्रोस इफेक्ट्स के होस्ट प्लगइन के ऊपर पेस्ट करेंगे। इसको जैसे हम पेस्ट करेंगे तो यहाँ से इसको बैक करेंगे, दोबारा ब्रोस इफेक्ट्स के दूसरे फोल्डर पे आकर इसे पेस्ट करेंगे, ठीक है। जैसे हम इसको पेस्ट करेंगे हम इस विंडो को भी क्लोज़ करेंगे, इस विंडो को भी क्लोज़ करेंगे। जैसे हमने दोनों विंडो क्लोज़ किया उसके बाद हम क्या करते हैं कि अपने EDU6 को ओपन करते हैं। ये EDU6 को मैंने ओपन किया, ठीक है। EDU6 को ओपन करते हैं, उसके बाद हम ब्रोस इफेक्ट्स को हॉलीवुड इफेक्ट्स को ब्रोस इफेक्ट्स में इंस्टॉल करने के बाद EDU6 में किस तरीके से चलाते हैं वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ से इसे ओके करेंगे, ओके करने के बाद बिन में आएंगे कुछ पिक्चर ऐड करेंगे ताकि मैं आपको आसानी से समझा सकूँ। यहाँ पर मैं आऊँगा, कुछ पिक्चर मैंने यहाँ पर रखे हुए हैं, उन पिक्चरों को मैं उठाकर रख दूँगा, ठीक है। ये एक पिक्चर ये है, ठीक है। दूसरा पिक्चर भी हम उठाते हैं एक EDU का, ये आइकन, ठीक है। इसको मैं उठाकर यहाँ पर रखता हूँ, ठीक है। EDU के आइकन को उठाकर यहाँ पर रखता हूँ। जैसे मैंने इन दोनों को यहाँ पर रखा, अब मैं अपने एक इफेक्ट पैनल पर आऊँगा। इफेक्ट पैनल पर आने के बाद वीडियो ट्रांजिशन ये ब्रोस यहाँ पर इसको पकड़ कर यहाँ पर छोड़ दूँगा, ठीक है। जैसे मैंने इसको यहाँ पर छोड़ा तो मैं ओपन करता हूँ ब्रोस इफेक्ट्स को। ब्रोस इफेक्ट्स को जैसे मैंने ओपन किया मैं फ़िल्टर के बटन पर क्लिक करता हूँ। जैसे मैंने फ़िल्टर के बटन पर क्लिक किया ये देखिए हॉलीवुड इफेक्ट्स का आइकन बना हुआ आ गया है। जैसे मैंने फ़िल्टर बटन पर क्लिक किया हॉलीवुड इफेक्ट्स का आइकन बना गया, मैं यहाँ से हॉलीवुड इफेक्ट्स को सिलेक्ट करता हूँ। हॉलीवुड इफेक्ट्स को सिलेक्ट करने के बाद ये देखिए हॉलीवुड इफेक्ट्स पूछ रहा है कि क्या आपको क्या क्या चाहिए, जैसे आप अपने पसंद करें आपको जो भी चाहिए हो। तो इसको इस्तेमाल करने के लिए इंशाल्लाह हम लेक्चर नंबर 10 के साथ इसको यूज़ करेंगे, बाकायदा तौर पे किस तरीके से इसे यूज़ करेंगे। हॉलीवुड इफेक्ट्स के दूसरे वर्जनों को हम इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे, तमाम के तमाम आप बासानी हॉलीवुड इफेक्ट्स के तमाम वर्जनों को बिना मैनुअल तरीके से इंस्टॉल करेंगे वो मैनुअल तरीके से हॉलीवुड इफेक्ट्स में आ जाएंगे। तो EDU में आप इस तरीके से हॉलीवुड इफेक्ट्स को यूज़ करेंगे ब्रोस इफेक्ट्स के सपोर्ट के साथ। EDU6 में डायरेक्ट आप हॉलीवुड इफेक्ट्स को नहीं यूज़ कर सकते, ठीक है। उसके बाद ये लेसन नंबर 9 को यहाँ पर हम क्लोज़ करते हैं, मिलते हैं लेसन नंबर 10 के साथ। अपने भाई अपने दोस्त अब्दुल असीब को दुआओं में याद रखिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिए, चैनल को शेयर करना ना भूलिए, क्योंकि अगर चैनल को आप सब्सक्राइब करेंगे तो मेरे हौसला अफजाई होगी, तो मज़ीद वीडियो के लिए मैं तैयार रहूँगा। अल्लाह निगेबान, फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।